अच्छा मलक फते ना दस अपना तुसा खामोश थी भी भाई ना दसो अपना। मैं ना फतेह मोहम्मद है। अच्छा क्या काम करने वे? छोले चावल का। ये ठेला आप लगाते हो जी। मलक तहर कोऑर्डिनेट कर। वो फार्म कितना है तेरा? हाँ नुकसान की शरह दिखाओ। इलाका कौन सा है? थती हमजा। थती हमजा। ये इनका मतलब फतेह मोहम्मद का घर है जो मुकम्मल तौर पर जो है ना तबाह हो चुका है, डिस्ट्रॉय हो चुका है। इसको आप बाहर लिहाज से जो है ना फोकस कर सकते हैं, देख रहे हैं। पहले चार पाया दिखाओ। ये इनके चार पहिए। अरे बाबा ये चार पाया पहनी ये लाछनी ये इनकी चार पहिया जो मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुकी है। सामने आप देख रहे हैं। टीवी उठे लाते थी। ये मकान का सामान है, मलबा है जो बिखरा पड़ा है। ये तारे हैं इलेक्ट्रिशियन जी। टीवी लिखा है। ये वॉशिंग मशीन है, ये टीवी है, वीसीआर हैं, ये फैंस हैं। तेरी आवाज इतना आंधी भी कोई नहीं पई। अच्छा इन चार पाने बाद भी केड़ी शय है दिखा मजीद नुकसान। बाबा जोड़न कड़न विंडो हैं। ठीक है ये देखिए बाकी सामान है मकसद सीधा आई दो वल्दा जोल कपड़े सिलने वाली मशीन है। एक गैस मशीन है। चूल्हा जोल पिछले पास वाला वही कुआन देखो तो देखो। चलो बस ठीक है जुलो उड़ो मजीद नुकसान दिखाओ। वो जो जा तीखा खड़े कपड़े की सिलने वाली मशीन पई है। पक्के पैन कैंप सारा बना के। ओह ये अब रिहाइश कैंप में है। एक छोटे से कैंप के अंदर रिहाइश बनाई है जो अपनी मदद